देखिए केक कैसे काटा जाता है। तो hey guys, welcome to my new vlog of my YouTube channel that is Kiam Vlog by Idea. So आज है न्यू ईयर, तो आप सभी को, आपके सबके फैमिली को हैप्पी न्यू ईयर। ओके, तो आज का ब्लॉग मैं शुरू कर रहा हूँ सुबह सुबह। तो चलिए आज चलते हैं सीधा, न्यू ईयर हो चाहे कुछ भी हो, क्या बंद नहीं होना चाहिए, जिम नहीं बंद होना चाहिए। तो चलिए सीधा चलते हैं जिम को। ओके तो गाइस अभी जा रहा हूँ, लिफ्ट को बुला लिया है, ठीक है। तो आज का ब्लॉग पूरा देखना, पूरा एंजॉय करना, वीडियो को बिना स्किप किए। मैं दिखाऊंगा आपको इधर हम लोग कैसे एंजॉय किए रात को, कैसे एंजॉयमेंट हुआ, और दिन भर हम न्यू ईयर में क्या क्या कर सकते हैं, साथ ही साथ लैब में भी कैसे काम होगा न्यू ईयर में। तो चलो गाइस लिफ्ट आ गया है, चलते हैं अभी जल्दी जिम में, ठीक है। चलो गया हूँ अभी इधर, भैया कोई बोल देते हैं हैप्पी न्यू ईयर। भैया हैप्पी न्यू ईयर। थैंक यू सर, हैप्पी न्यू ईयर। ओके भाई आज क्या ठंड का हवा चल रहा है यार, पूरा ठंडी हवा चल रहा है, ज़्यादा ही ठंड लग रहा है। मुझे नॉर्मली इतना ठंड नहीं लगता सुबह सुबह, बट आज बहुत ज़्यादा ठंड लग रहा है। तो चलो जितना जल्दी हो सकते हैं चलते हैं जिम, काम निपटाते हैं, फिर आपको दिखाते हैं पूरा डे। ओके तो गाइस आ गया हूँ फाइनली, देखो कहाँ आया हूँ, SNCC आ गया, जिम पहुँच गया, ठीक है। तो चलो अभी जल्दी चलते हैं जिम में, मिलते हैं सबसे, सबको हैप्पी न्यू ईयर विश करते हैं, ठीक है। तो चलो जल्दी रजिस्टर में साइन करते हैं। भैया हैप्पी न्यू ईयर। तो गाइस ये आ गया अभी जिम में, ये देखो हमारे भैया, ये भी ओडिशा से, देख रहे हो भैया, हैप्पी न्यू ईयर। चलो भैया अभी चलते हैं सीधा वार्म अप के लिए। ओके ये देखो सारे आ गए हैं, बहुत कम बच्चे हैं फिर भी। चलो गाइस तो गाइस आज हो गया जिम पूरा, बैक को ट्रेंड कर दिया, ठीक है, जितना हो सके आपको दिखाया है। तो चलो अभी सीधा चलते हैं, नहा धो के फ्रेश होके ब्रेकफास्ट करके लैब, ठीक है। मिलता हूँ आपको लैब में। चलो अभी रेडी हो गया हूँ मस्त नहा धो के, ठीक है। अभी चलते हैं सीधा ब्रेकफास्ट करेंगे, ब्रेकफास्ट करके जाएंगे लैब में, लैब में सबको विश करेंगे, ठीक है। तो चलो भगवान जी से मिलते हैं, भगवान जी मतलब सबको बहुत दिल से हैप्पी न्यू ईयर, आप सबका दिन अच्छा जाए। ये आज का ब्रेकफास्ट बना है, आज पूरी बनाए, मुझे इतना पसंद नहीं इसलिए ब्रेड ले लिया, ब्रेड बटर कॉर्नफ्लेक्स और सब्जी। और चलो खाना ख़त्म करते हैं। हो गया है मस्त, ठीक है, पेट पूजा हो गया। अभी चलते हैं सीधा लैब में। पता है मुझे कौन मिला रास्ते में, ये देखो। हाय गाइस, हैप्पी न्यू ईयर। तो सबको हैप्पी न्यू ईयर दिल से। तो चलो अभी चलते हैं सीधा लैब में। गाइस फाइनली आ गया हूँ डिपार्टमेंट में, ठीक है। तो अभी चलते हैं सीधा लैब में, चलो सबसे मिलते हैं, सबको विश करते हैं। चलो आपको भी लेके चलता हूँ। ओके चलो, जैसा कि आप देख पा रहे हो चलते हैं सीधा लैब में, ठीक है। चलो सबको लैब में विश करते हैं। चलो दीदी हैप्पी न्यू ईयर। ये देखो नीरज भैया काम कर रहे हैं। हैप्पी न्यू ईयर नीरज भैया। और ये सबसे मेहनती लड़का, इधर मुंह दिखाओ। हैप्पी न्यू ईयर। ये हमारे गुरुजी ये हमारे गुरुजी। हैप्पी न्यू ईयर। और ये और एक मेहनती लड़की। ओके चलो मिल लिए सबसे, अब थोड़ा काम भी कर लेते हैं। दीदी आज पूरा फॉर्म में है। ओह ये देखो गाइस हमारा ऐसे लिखा हुआ है, ये कौन है मुझे पता नहीं, मेरे को बोल रही है तू है। चलो ठीक है, आपसे मिलते हैं काम के बाद।
तो गाइस अभी न्यू ईयर का होगा लैब में सेलिब्रेशन। केक आ गया है, चलो केक कटिंग करते हैं। आप बस देखना, खाना मत, ठीक है? हेल्थ के लिए सही नहीं है, हम लोग खा लेते हैं, ठीक है गाइस? देखिए केक कैसे काटा जाता है। अभी केक ओपन हो रहा है, ये देखिए। केक तो कौन खाएगा पता नहीं, देखते हैं। हैप्पी न्यू ईयर गाइस, हैप्पी न्यू ईयर। ये देखो केक आते ही देखो इसकी खुशी, देखो इसकी खुशी। ये देखो केक, ये गुरुजी पहले रेडी मीठा खाने में आगे। चलो गाइस देखो आप केक कैसे काटते हैं, ठीक है? चलो देखो गाइस। चलो भाई सब लोग एक साथ फूंक मारो। आजा खुशी। 1 2 3। हैप्पी न्यू ईयर। चलो कटो, आओ कटो सब भाई, कटो, कटो। आओ सब हाथ लगाओ। सब हाथ लगाओ भाई। आ जाओ गाइस। ऐसे। ओ भाई इधर आओ, इधर आओ भाई। ओ माय बस इधर काट दे। भगवान करे इस लाइफ चलो भाई, बस। गाइस को तो खिला दे, गाइस को तो खिला दे। लो गाइस खा लो। चलो गाइस को खिला दे। भाई हम पहले हम खुद खा लें। भाई बताओ खा लें। वाओ गाइस। चलो गाइस अभी केक कटना चालू हो गया है, बाद में मिलते हैं, ठीक है? अब मैं इक्वली लंच ब्रेक हुआ है, चल रहे हैं लंच के लिए, ठीक है? चलो चलते हैं। इस आज का खाना यही है। चलो जल्दी से खाना निपटाते हैं, फिर चलते हैं, थोड़ा रेस्ट करके लैब जाएंगे, वापस से रिएक्शन बंद करना है, ठीक है? चलो जैसे कि देख पा रहे हो खाना पीना अच्छे से हो गया, ठीक है? तो अब आया था रूम में एक पोपट हो गया, तो मेरा ट्यूबलाइट का कुछ प्रॉब्लम आ गया था, उसको रिजॉल्व किया। अभी चलते हैं सीधा लैब में, फ्रेश भी हो गया हूँ मैं। चलो मस्त काम करते हैं, फिर आपसे मिलता हूँ, ठीक है? तो चलो लिफ्ट भी बुला दिया है मैंने, ठीक है? चलो अपने राइडर को लेके चलते हैं। ये भी थोड़ा गंदा हो गया था, अभी इसको क्लीन कर दिया नए साल में, तो अभी वो फ्रेश लगेगा पूरा। देखो पूरा चमक गया है, ठीक है? चलो लेके चलते हैं सीधा लैब में, ठीक है? चलो गाइस देखो नीरज भैया गए थे जगन्नाथ मंदिर, ये लेके आए हैं देखो प्रसाद। ये हमारे यहाँ पूरी में भी मिलता है, वही सेम टाइप का है। थैंक यू नीरज भैया फॉर दिस, मैं ले लेता हूँ। लैब ख़त्म हो गया है, चलते हैं रूम, ठीक है? रास्ते में स्नैक्स करके चलेंगे, आज का दिन का काम खत्म। चलो सीधा चलते हैं। इसी स्नैक्स में आ जाए ब्रेड पकौड़ा और साथ में चाय, तो चलिए इसको एंजॉय करते हैं, फिर चलते हैं रूम पे। तो गाइस मस्त स्नैक्स हो गया है, अभी काम ख़त्म हुआ, अभी चलते हैं सीधा रूम, थोड़ी देर रेस्ट करते हैं, फिर चलेंगे। सोच रहा हूँ कहीं बाहर चलते हैं मीठा खाने, ठीक है? तो चलो रूम चलते हैं सीधा, ठीक है? चलो अभी डिनर के लिए रेडी हो गए हैं, तो चलो चलते हैं डिनर के लिए, और साथ ही साथ थोड़ा बाहर जाएंगे स्वीट्स खाने के लिए। चलो आपको भी दिखाते हैं, ठीक है? आज ट्राई करेंगे हम कुनाफा, ओके? तो चलो चलते हैं। चलो चलते हैं, ठीक है? तो मस्त खाना पीना हो गया है, अब चलते हैं सीधा बाहर गेट के पास एक होटल है, उधर खाएंगे कुनाफा, फिर आ जाएंगे रूम पे, ठीक है? चलो तो गाइस अभी आ गए हैं इधर, देखो आप देख पा रहे हो ना, इधर पहले सिक्योरिटी चेक होता है, फिर बाहर जाने दिया जाता है। मेरा आईडी कार्ड देखा आपने, अब देखिए इधर स्कैन किया, ठीक है?
देखा ना, स्कैन किया, फिर अभी ये रुक जाने देंगे। तो चलो आपको लेके चलते हैं। ये देखो कितना मस्त नज़ारा है ना। ये बाहर गेट, बाहर से ऐसे अब रोड कंस्ट्रक्शन चल रहा है, तो चलेंगे हम उस पार सीधा, और उस पार है वो होटल। ठीक है, तो गाइस ये देखो होटल आ गया है, देख पा रहे हो ना। ये पूरा एक किंग्स मतलब वो ओनर का पूरा सिस्टम है। ये रेस्टोरेंट है, वो रहा, ये ढाबा है। ठीक है, चलिए अंदर चलते हैं। इधर आगे भी एक और है रेस्टोरेंट, तो वो भी किंग्स का ही है। तो ये देखो गाइस, उधर आप देख पा रहे होंगे पूरा गाड़ियाँ भी खड़ी है। ये सब रेंटेड है, अगर रेंट में आप ले जा सकते हो, घूमने जाना तो रेंट में ले जा सकते हो। ये भी देखो एक पान शॉप देख पा रहे हो ना, इधर पान भी मिलता है, इधर भी मिलता है, मतलब पूरा बिजनेस चला रहता है इन लोगों में। तो चलो अभी सीधा हम चलते हैं होटल के अंदर, जहाँ हमारा होटल, उसके अंदर चलेंगे, टेस्ट करेंगे। तो चलो, ये लो गाइस, आ गया हमारा मुनाफा। मुनाफा तो टेस्ट करते हैं, फिर आपको रिव्यू देंगे। ठीक है, यहीं IIT हैदराबाद के सामने पिंक्स करके एक होटल है। चल टेस्ट करते हैं। ठीक है, ओके गाइस, तो खाना पीना हो गया है, स्वीट्स खा लिया है। ठीक है, बट तो स्वीट्स खा के ना मुंह एकदम खराब हो गया है। बहुत मीठा था, बहुत मीठा था, मतलब अब कुछ और थोड़ा कोल्ड ड्रिंक्स पीना पड़ा ताकि वो कम हो। हाँ, बहुत स्वीट था। ठीक है, तो अभी चलते हैं सीधा रूम पे, रेस्ट करेंगे, आज का दिन हो गया। चलो जल्दी से रूम चलते हैं। तो गाइस फाइनली पहुंच गए हैं हॉस्टल चरका, आप देख पा रहे होंगे। ठीक है, तो चलो अभी सीधा चलते हैं रूम पे, रेस्ट करते हैं। ठीक है, चलो। तो गाइस आ गया हूँ मैं रूम अभी, सब हूँ, मतलब पूरा दिन का आज काम ख़त्म हुआ अभी। ठीक है, आई होप आपको भी वीडियो पसंद आया होगा, पसंद आया तो ज़रूर लाइक करना। ठीक है, और विश यू ऑल ए वार्म हैप्पी न्यू ईयर टू ऑल ऑफ यू, आपके फैमिली। आई होप दिस ईयर आप सब मतलब पूरा अचीव करो, सब कुछ जो भी आप चाह रहे हो अचीव करने के लिए वो अचीव करो, और बैड थिंग्स को अवॉइड करो, जितना हो सके अपना हर चीज़ में बेस्ट दो, बिल्कुल भी डिसअपॉइंट मत होना। ठीक है, आपका टाइम आएगा, हमारा टाइम आएगा, हम करेंगे। ठीक है, और जो बच्चे प्रिपेयर कर रहे हो वो टेंशन मत लो, आप भी एक ना एक दिन कहीं बड़े जगह पर पहुंचोगे। ठीक है, वो पूरा डिसाइडेड है। ठीक है, तो आई होप आज का वीडियो आप सबको पसंद आया होगा। आपने देखा पूरा दिन भर हमने कितना एंजॉय किया, काम भी किया, पढ़ाई भी हुआ, एंजॉयमेंट भी हुआ, सब कुछ हुआ। ठीक है, आई होप आज का वीडियो आप सबको पसंद आया होगा। पसंद आया तो जरूर लाइक करना, कमेंट करना, शेयर करना अपने दोस्तों के साथ, और चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब करना। मिलते हैं और एक नेक्स्ट मजेदार ब्लॉग में, तब तक के लिए बाय। शोले मूवी। ठीक है, अभी तो गाइस ये न्यू ईयर का नया, ये लास्ट फोटो है, बस ये इधर न्यू ईयर सेलिब्रेट करने के लिए रात को बॉन फायर कर रहे हैं। ठीक है, क्योंकि आगे फेस्ट आने वाला है, बहुत बड़ा फेस्ट, देखो जैसे चल रहा है इधर बॉन फायर। तो गाइस फाइनली स्टार्ट हो गया है, हैप्पी न्यू ईयर सेलिब्रेशन देख रहे हो आप।